प्यारे बच्चों, नमस्ते। 7वीं कक्षा की हिंदी क्लास में आप सबका स्वागत है। आज हमको एक नया पाठ पढ़े। पाठ का नाम है हम सब सुमन एक उपवन के। चैप्टर नेम वी ऑल आर फ्लावर्स ऑफ गार्डन। कवि का नाम है द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। The poet's name is द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। उन्होंने हिंदी के विख्यात बाल साहित्यकार हैं। He is a famous child literature of हिंदी। श्री द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी की एक सुंदर कविता है हम सब सुमन एक उपवन की। There is a beautiful poem by Sri Dwarika Prasad Maheshwari of हम सब सुमन एक उपवन के। यह कविता एक प्रतीकात्मक कविता है जो एकता और एकजुटता को आनंद देती है। This poem is a symbolic poem that brings joy to unity and solidarity। हम जानते हैं कि हमारा राष्ट्रगान रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। We know that our national anthem was written by रविंद्रनाथ टैगोर। उनके प्रसिद्ध कथन है कि विविधता के आधार पर भारत में एकता है। His famous words are that there is a unity in India based on diversity। यह सच है, दैट इज ट्रू। हमारा भारत विविधता से भरा है और इंडिया इज फुल ऑफ डाइवर्सिटी। जाति, धर्म, रूप, भूमिका और भाषाओं में विविधता है। देयर इज डाइवर्सिटी इन कास्ट, रिलीजियन, फॉर्म्स, रोल्स एंड लैंग्वेजेस। फिर भी हम सब एक है। Still we all are one। हम सभी एकता के रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं। We are all moving forward on the path of unity। कवि इस कविता में यही बात ही कहना चाहता है। कवि इस कविता में यही बात ही कहना चाहता है। The poet wants to say the same thing in this poem। हम सभी भारत के बगीचे में फूल हैं। We are all flowers in the garden of India। कई प्रकार के फूल होते हैं। There are many types of flowers। कई आकारों, रंगों और रूपों में उपलब्ध है। Available in many shapes, colors and sizes। यह सब बगीचे में निहित है। All of that is contained in the gardens। इसी प्रकार भारत में विविधता केवल भारत में ही मौजूद है। Similarly, diversity in India exists in India। तो फिर आइए हम सब सुमन एक उपवन की कविता के बारे में और जानने के लिए कक्षा में जाए जो एकता या संदेश देती है। Then let us go to the class to learn more about the poem हम सब सुमन एक उपवन के which convey the message of unity or unity। हमको कविता से आगे बढ़े। देखिए, एक हमारी धरती सबकी जिसकी मिट्टी से जन्मे हम, मिली न एक ही धूप हमें है सींचे जाए एक जल से हम, पले हुए हैं झूल झूल कर पलनों में हम एक पवन के, हम सब सुमन एक उपवन के। एक हमारी धरती सबकी, यह धरती हम सबकी है। दिस अर्थ बिलोंग्स टू ऑल ऑफ अस। यह धरती हम सबकी है। जिसकी मिट्टी से जन्मे हम, इसकी मिट्टी से हम सब जन्म है। वी आर ऑल बोर्न फ्रॉम इट्स सॉइल। इसकी मिट्टी से हम सब जन्म है। मिली न एक ही धूप हमें है,
हमें एक ही सूरज से धूप मिलती है। वी गेट सनलाइट फ्रॉम द सेम सन। हमें एक ही सूरज से धूप मिलती है। सींचे जाए एक जल से हम। एक ही जल से हम सींच जाते हैं। वी आर वाटर्ड विथ द सेम वाटर। एक ही जल से हम सींच जाते हैं। पले हुए हैं झूल झूल कर पलनों में हम एक पवन के। एक ही पवन के पलनों में झूलकर हम पले हैं। वी ग्रू अप सिंगिंग इन द सेम विंड। एक ही पवन के पलनों में झूल कर हम पले हैं। हम सब सुमन एक उपवन के, अर्थात हम सब सुमन एक उपवन के, दैट इज वी आर ऑल फ्लावर्स ऑफ गार्डन। रंग रंग के रूप हमारे अलग अलग है क्यारी क्यारी, लेकिन हम सबसे मिलकर ही हंस उपवन की शोभा सारी। एक हमारा माली, हम सब रहते नीचे एक गगन के, हम सब सुमन एक उपवन के। रंग रंग के रूप हमारे रूप और रंग अलग अलग है। Our form and colors is different. हमारे रूप और रंग अलग अलग है। अलग अलग है क्यारी क्यारी, हम अलग अलग क्यारियों में पले हुए हैं। We grow up in different birds. हम अलग अलग क्यारियों में पले हुए हैं, लेकिन हम सबसे मिलकर ही हंस उपवन की शोभा सारी। लेकिन हम सब मिलकर ही उपवन की शोभा बढ़ाती है। बट द ब्यूटी ऑफ द गार्डन कम्स व्हेन वी ऑल कम टुगेदर। लेकिन हम सब मिलकर ही उपवन की शोभा बढ़ाती है। एक हमारा माली, हमारी माली भी एक है, हमारी माली भी एक है। द गार्डनर ऑफ ऑल ऑफ अस इज द सेम। हम सब रहते नीचे एक गगन के, हम सब एक आसमान के एक गगन के नीचे रहते हैं। वी ऑल लिव अंडर द स्काई। हम सब एक आसमान के नीचे रहते हैं। हम सब एक सुमन एक उपवन के। वी ऑल आर फ्लावर्स ऑफ गार्डन। सूरज एक हमारा जिसकी किरणें उसकी कली गिलाती। एक हमारा चांद चांदनी जिसकी हम सबको नहलाती। मिले एक से स्वर हमको भ्रमरों के नीचे गुंजन से। हम सब सुमन एक उपवन के। सूरज एक हमारा जिसकी किरणें उसकी कली गिलाती। एक ही सूरज की किरणें ही उपवन की कलियों को गिलाती है। द राइट्स ऑफ द सेम सन फीड द बर्ड्स ऑफ द गार्डन। द राइस ऑफ द सेम सन फीड द बर्ड्स ऑफ द गार्डन। एक ही सूरज की किरणें ही उपवन की कलियों को गिलाती है। एक हमारा चांद चांदनी जिसकी हम सबको नहलाती। एक ही चांद की चांदनी हमको नहलाती है। द मून लाइट ऑफ द सेम मून बाथ्स अस। एक ही चांद की चांदनी हमको नहलाती है। मिले एक से स्वर हमको है भ्रमरों के मीठे गुंजन से। भ्रमरों के मीठे गुंजन से हमें एक से स्वर मिले हैं। वी हैव रिसीव्ड ए वॉइस फ्रॉम द स्वीट ऑफ द बीटल्स। भ्रमरों के मीठे गुंजन से हमें एक से स्वर मिलते हैं।
हम सब एक सुमन एक उपवन के, अर्थात हम सब एक ही उपवन के सुमन है. That is, we are all flowers of the same garden. हम सब एक ही धरती की माता का संतान है. हम एक ही सूरज की धूप मिलती है. एक ही सूरज की किरणें कलियों को गिलाती है. हम सब एक गगन के नीचे रहते हैं. मिलकर रहने में ही शोभा है. इस कविता का नया शब्दार्थ है उपवन, बगीचा, गार्डन, धूप, सनलाइट, सूर्य का प्रकाश, सिंचना टू मेक वेट, सिंचाई करना, पवन ब्रीज, हवा, पलना टू बी नौरिश्ड, झूलना टू स्विंग, झूला ये स्विंग. अलग अलग सेपरेटली, क्यारी बेड ऑफ ए गार्डन, माली गार्डनर, गगन स्काई आकाश आसमान, कली बड, गिलना टू ब्लूम, चांदनी मूनलाइट, चांद मून, नहलाना टू लाइव, भ्रमर ए लार्ज ब्लैक बी, मीठे स्वीट, गुंजन बसिंग साउंड ऑफ बीटल्स आदि इस कविता के नया शब्दार्थ है. ओके, धन्यवाद.